हाय। तो गाड़ी लेने के बाद ये मेरा शायद पहला स्पॉन्सर राइड होगा जो कि कंपनी तरफ से दिया गया है। तो हम लोग इकट्ठे तो हो चुके हैं, बस देखते हैं और कितना कुछ आने वाला है। तो ये रही भाई लोग साथ में, कुछ इतना ही बस। ये लोग हैं भाई लोग, राइडर भाई लोग। लेग मरा पूरा प्रबड़ व्यथा हो जंग ए सड़ा। So we are heading towards Boronai Hills, and here we have grouped as a Yamaha bike rider sponsored by our Yamaha company. So let's hope for the good throughout the day. We go safe and sound.
अरे कम खरा होउछि कम खरा होउछि भाग्य भल है मो से भीतर पिंधि बोली भावुଥିଲି पिंधिलेनी आ जाई थांती न हेले वीडियो करूଥିଲି दुईटा चार्ज थिला के जाने अछि ना नै जणा पडुनी चलछि गाँव गोटे साढ़े नहीं ना कहार आरंभ हो गला साढ़े भाई चालू भाई चालू भाई सरला गोटे घंटा पर जीवा कड़े तो कौन साढ़े पड़े हाँ बुले की जीवा तो ताले ठीक अच्छे खाइबा को आड़ा भाग ना चलो कड़े जाऊँ के जाने फोन टा मोर नंबर ना या फोन कर पढ़े बोधे फोन कर सहीटा ही कहूँ कहीदि आटलिस्ट इनफर्म कर दो कि आम इे अच्छु बोले कम सरला कही दियो आमे बरुणे जीवा ताके जानतु चलो चल आकु चलो मु देखी गोटे पछर गोटे शॉट नहीं आसबि तो हम लोग चले बोरणाई हिल्स गाड़ी भीतर पड़े दबा चलो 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 लाइन लगा
कौन करिया हम तो किसी नहीं ये नॉर्मल टे बुलिक आसा कथा हो एटा गोटे मजा लगिला एपटे शांति लगिला हम लोग तो आ गए हैं बोरोनई हिल्स। डाक हो लाइट सेटा कहूँ आउ थे कड़े गोटे ये करवा अभी तो सब तो ग्रुप हेलु टेंशन ना सही छुट्टी दिन ही से सैटरडे संडे किसी असुविधा ना सैटरडे बाहर संडे फेर टेंशन ना से एका बाहर पड़े कर दो एड़े बड़ बड़ होम स्के लगे